आपने यह बात पहले भी सुनी होगी कि उंगलियां चटखाने से गठिया आर्थराइटिस हो जाता है, लेकिन क्या यह सच है? बतौर डॉक्टर यह है सच्चाई। उंगलियां चटखाने से आपके आसपास के लोगों को चिढ़ हो सकती है, लेकिन इससे आर्थराइटिस नहीं होता। यह आवाज़ हड्डियों के रगड़ से नहीं, बल्कि जोड़ों के फ्लूइड में मौजूद गैस बुलबुलों के फटने से आती है। ये बात जान लें, जो लोग अपनी उंगलियां चटखाते हैं उनमें आर्थराइटिस का खतरा उन लोगों के बराबर ही होता है जो ऐसा नहीं करते। बल्कि अगर आप इसे ज़रूरत से ज़्यादा करें तो यह हाथ में सूजन या गिरफ्त की ताकत कम कर सकता है। यह महज एक बेज़रर आवाज़ है, आपके जोड़ों के लिए परेशानी की कोई बात नहीं। लिहाजा अगली बार जब कोई आपको डांटे, आपको साइंस का इल्म होगा। ये महज एक बेज़रर आदत है, न कोई नुकसान, न कोई दर्द। मज़ीद मालूमात के लिए फॉलो करें डॉक्टर एक्सप्लेन्स, अफवाहों का पर्दाफाश।